Poet of the evening, I know it's not hard to start up a lineup and somebody's picking out a name at random. Hemal Lal. Guys, a big round of applause for our first poet of the evening. Take it away, man. Good evening. Good evening. Adab to be fine. शायर लम्हों में जीते हैं लफ्जों के सहारे और ख्वाबों के साथ बढ़ते हैं। ये पोएट कुछ इस तरह के होते हैं। पहली पोएट्री यहाँ पर है, छोटी सी पोएम है, शॉर्ट पोएम। तुम्हारी सांसों को महसूस किया था अपनी सांसों से, तुम्हारी सांसों को महसूस किया था अपनी सांसों से, बस होठों के मिलने से पहले। तुम्हारी सांसों को महसूस किया था अपनी सांसों से, बस होठों के मिलने से पहले। तेरे होठों का लम्स महसूस होता है अब, तेरे होठों का लम्स महसूस होता है अब हर सांस लेने से पहले। दिस वन इज अबाउट होप, द होप ऑन गॉड। मतलब जागते हुए बहुत देखा है भगवान को, मंदिरों में देखा है, चर्चों में देखा है, गिरजाघर में देख लिया, कहीं पे भी भगवान के दिखते हैं, फोटो दिखते हैं, रिक्शा में फोटो दिख लिया, पर्स में फोटो है। बट अगर खुदा सो गया होगा तो किस तरह का माहौल? खुदा अभी तो चादर ओढ़कर सो गया होगा शायद। हाँ मगर उसकी चादर में चांद जितना बड़ा सुराग, हाँ मगर उसकी चादर में चांद जितना बड़ा सुराग है, झांकता होगा उसी में से जब कभी नींद खुल जाती होगी उसकी। बदन जगमगाता होगा सांसों के साथ, रातों को तारे टिमटिमाते देखे हैं हमें। खर्राटे तो ज़रूर लेता होगा वो, खामोश रातों में क्रिकेट की बोली सुनी है हमने। खुदा अभी तो चादर ओढ़कर सो गया होगा शायद, मगर कल रात की रिदा उतार कर सूरज उगा कर रोशनी को दिवा देगा वो। खुदा अभी तो चादर ओढ़कर सो गया होगा शायद। पोएट की एक क्वालिटी होती है रातों में जाना, रात को जाते हैं, चांद के साथ बात करेंगे, तारों को गिनेंगे, ऑल काइंड ऑफ थिंग। बट इससे थोड़ा एंटी होकर मैंने सोचा कि अगर रात एक लिविंग बीइंग है, अगर आप जाग रहे हैं तो रात भी जाग रही है, तो रात को सुलाने के लिए या रात अगर सो जाए तो क्या करना चाहिए? रातों को दर्ज ना करो, करवट मत लिखो उसके अफसाने। रातों को दर्ज ना करो, करवट मत लिखो उसके अफसाने। खड़खड़ाओ मत उसकी खामोशी हर हर्फ लिख कर। चांद को मत उतारो आकाश से गुफ्तगु करने के लिए। खड़खड़ाओ मत उसकी खामोशी हर्फ हर्फ लिख कर चांद को मत उतारो आकाश से गुफ्तगु करने के लिए। टिमटिमाते तारों की रोशनी देखो, भिगाओ मत अपना बदन मगर। रात को दर्ज ना करो, करवट मत लिखो उसके अफसाने। एहसासों को सुलाकर रात की खामोशी में ख्वाबों को चांद के फेरे लेने दो। रात को दर्ज ना करो।